वेलकम टू चैनल टेक्निकल जाबिर। आज मैं आपको ऐसा ऐप लाया जो देखकर आप लोग जो है ऐसा रिंगटोन ऐप लाया जो जिसमें ऐसा रिंगटोन आता है। हर रोज़ अपडेट होता है नया नया रिंगटोन जो सुनकर आप लोगों के दोस्त फ्रेंड्स फैमिली वाले सब लोग जलने लगेंगे। तो आप लोगों को सिंपली मैं दिखा देता हूँ और हर रोज़ उस ऐप में हर रोज़ रिंगटोन जो है नए नए रिंगटोन हर रोज़ अपडेट होते रहते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा ऐप। तो सिंपली ऐप को हम लोग ओपन करेंगे। देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा। ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हो। पर लेट्स गो में दबा देंगे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, अलाउ परमिशन, अलाउ अलाउ कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग जैसे ये होम, पॉपुलर, ये देखिए फॉलो, कैटेगरी, लव, प्रोफाइल। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर रिंगटोन मेकर, ये देखिए मेरे फ़ोन में जो भी है वो मतलब एडिट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली मैं बैक कर देता हूँ। यहाँ पर डिस्कार्ड, तो यहाँ पर फीचर्स देखिए नया नया है। यहाँ पर देखिए लुट गए थोड़ा थोड़ा तू हंस के वेख तेरी याद खबर तेनू कोई ना तरसती है निगाहें मेरी तकती तेनू दिल ना सदा लाके रखूंगा। यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर पॉपुलर में चले जाएंगे। तेरे बिना जीना दुनिया मेरी जिंदगी मैंने जानी इश्क की। आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। बस तेरी आहटें मिली मैंने चाहा छेती छेती लावा तेरे नाल लेनिया समय दाता पूरा मैं तेरी। पर मैं ये वालियन तो मुझको अच्छा लगा तो यहाँ पर इसको ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देखते हैं तो अब बीच में जो है यहाँ पर इसमें दबा देंगे। तो यहाँ पर डाउनलोड, सेट अलार्म, सेट कॉन्टेंट, रिंगटोन, सेट रिंगटोन, सेट नोटिफिकेशन। सिंपली रिंगटोन में दबा देंगे लास्ट वाला। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। पर सेटिंग में जाएंगे, फिर यहाँ पर अलाउ कर देंगे, फिर बैक कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेट रिंगटोन, यहाँ पर देख सकते हैं रिंगटोन हैज़ बीन सेट सक्सेसफुल। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ सेटिंग्स में जाकर। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तो यहाँ पर सेटिंग्स में चले जाएंगे। सेटिंग्स में चले जाने के बाद यहाँ पर साउंड और वाइब्रेशन में जाकर कुछ जो सॉरी तो यहाँ पर ठीक से सेट कर लेता हूँ सेट रिंगटोन। यहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर से एक बार सेट कर लेता हूँ। सेट रिंगटोन यहाँ पर मैं फेवरेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर फिर से एक बार देख लेता हूँ ठीक से। यहाँ पर इनकमिंग कॉल, तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हो रही है। कस्टमाइजेशन ये लास्ट में डाउनलोड हो गया तो मैं ऐप को न्यू डाउनलोड के इसलिए हो गया। तो मैंने ऐप को नया डाउनलोड किया इसलिए मतलब ठीक से नहीं आ रहा था, इसलिए माफ़ी मांगता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते अभी हो गया। तो
वीडियो थोड़ा लंबा हो गया इसलिए माफ़ी मांगता हूँ। और अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो में साइड के बेल आइकन दबाना मत भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। जय हिंद, जय भारत।